Hey guys, once again welcome back to my channel Smoky Rider। आज मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ फिलिप्स का होम थिएटर 5.1 जो मैंने रिसेंटली परचेज़ किया फ्लिपकार्ट से। तो लेट्स सी क्या क्या मिलता है इसमें। लेट्स गो। तो गाइज आप लोग ने देख ही लिया होगा कि 5.1 का 5 स्पीकर निकल गया और ये रहा सब ऊपर। भारी भी है, पूरा वुडन टेक्सचर पे बनाया भी है और एकदम मस्त है। फर्स्ट ग्लांस में लुक मस्त है एकदम। देखते हैं अभी क्या होता है। अब इसको साइड कर लेते थोड़ा, फिर सेट कर लेंगे सब स्पीकर को अनबॉक्सिंग करके। तो अभी हम लोग देखेंगे कि अनबॉक्सिंग करने के बाद कैसे दिखता है स्पीकर्स और फिर सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद मैं थोड़ा म्यूज़िक चलाऊंगा, आप लोग देख लेंगे कि कैसे साउंड क्वालिटी है स्पीकर का। तो लेट्स गो, फिर मिलते हैं एकदम सेट करने के बाद। तो ये रहा स्पीकर का रिमोट। इसको आप बैटरी से फुली एडजस्ट कर सकते हो, स्पीकर का वॉल्यूम एंड ऑल। और मैनुअली तो आप उधर स्क्रीन पे टैप करके कर सकते हो। तो अभी म्यूज़िक क्वालिटी सुन लेते हैं चला के। लेट्स गो।